हेलो दोस्तों, आज हम लोग आ गए हैं पोल्ट्री फार्म घूमने के लिए। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं पोल्ट्री फार्म कैसा है उसको। तो देख सकते हैं हम लोग फटाफट से चल जाते हैं पोल्ट्री फार्म देखने के लिए। यहाँ पे बॉयलर और देहाती दोनों पाला जाता है। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं पहले बॉयलर कि कैसा होता है, कैसा पाला जाता है इसको। देख सकते हैं अंदर खाने वाने के लिए पूरा ये लोग को दिया गया है। और चलिए इसका छोटा छोटा बच्चा भी दिखाते हैं जो अभी फ़िलहाल में लाया गया है उसको पालने के लिए। देख सकते हैं उन लोग को अभी ठंडा नहीं लगेगा, इस वजह से बहुत ज़्यादा लाइट जला दिया गया है। और यहाँ पे भैया अपना पोल्ट्री फार्म के अंदर ही बैगन का खेती भी थोड़ा बहुत किया है अपना सब्जी खाने के लिए। और चलिए आप लोग को फिर दिखाते हैं अभी देहाती वाला चिकन। चलिए फटाफट समय चलते हैं, अभी देहाती वाला चिकन आप लोग को दिखाने वाला है। तो इधर से सीधे आगे जाएंगे, भैया बोले कि इधर आगे पालते हैं इसीलिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे देहाती वाला चिकन भी है और यहाँ पे घूम रहा है लोग, चारा उरा अपना खा रहा है। और यहाँ पे देहाती चिकन का बच्चा लोग को भी